जब दो कांगारू एक दूसरे से मिलते हैं तो एक दूसरे की नाक घिस के अपनी खुशी जाहिर करते हैं। नंबर 2, कुत्ते के मालिक अगर कोई और कुत्ते को प्यार करता है तो उसके कुत्ते को जेलस फील होता है। नंबर 3, उल्लू उड़ते समय बिल्कुल भी आवाज नहीं करते। नंबर 4, मधुमक्खी के एक छत में करीबन 10,000 से भी ज्यादा मधुमक्खियां रहती है। नंबर 5, तोतों की कुछ ऐसी प्रजातियां होती है जो कि कीड़े मकोड़े भी खाती है। नंबर 6, कबूतर 6000 फीट तक ऊपर उड़ सकते हैं। नंबर 7, अगर किसी इंसान को ब्लैक मम्बा सांप काट दे तो उस इंसान की मृत्यु वहीं पर हो जाती है। नंबर 8, 2 चूहे 18 महीनों में करीबन 10 लाख से भी ज्यादा वंशज पैदा कर सकते हैं। नंबर 9, पेंगुइन एक पक्षी है ना कि जानवर, ये तैर सकता है पर उड़ नहीं सकता। नंबर 10, ऑस्ट्रेलिया में पाई जाने वाली एक ऐसी मकड़ी है जो कि सांपों को भी खा जाती है।